कर्क राशि के बारे में कर्क राशि का सिंबल देखो आप क्या है, केकड़ा। केकड़ों को छुएगे तो क्या करेगा, काटेगा, और नहीं छुओगे तो कुछ नहीं करेगा। कुछ नहीं करेगा। एक तो ये दृढ़ निश्चय होते हैं कि ये ठान लेते हैं नहीं यार मैंने करना है। एक में ये वफादार होता है, ये कर्म को ज्यादा मानते हैं। देशभक्ति इनके अंदर बहुत कूट कूट के भरी है। नेकी कर और कुएं में डाल वाली बात है ना, ये इनके अंदर होती है। ये मूडी हो जाते हैं। इनका मेरे को सबसे बड़ा ड्रॉबैक जो लगता है गुणगान गाना, अपना गुणगान गाना।